हाय दोस्तों, साई इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। आज हम ये 24 इंच का एलईडी रिपेयर करने वाले हैं। तो ये देखिए, इसकी कंपनी वेट स्टार है दोस्तों। तो चलिए मैं आपको इसका प्रॉब्लम दिखाता हूँ। तो चलिए इसे ऑन करता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, सप्लाई मैंने इसे दे दिया है। तो अब हम इसे स्टैंड बाय रिलीज करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये स्टैंड बाय रिलीज हो चुका है। और मैंने इसे ये देखिए डीटीएच का कनेक्शन भी दे दिया है दोस्तों। और देखिए यहाँ पर सिर्फ आवाज़ ही आ रही है दोस्तों। ये देखिए। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है, ये देखिए, इसे ऐसे देखने पर यहाँ पर डिस्प्ले पर ये देखिए पिक्चर दिखाई दे रहा है दोस्तों, थोड़ा थोड़ा। ये देखिए। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम या तो बैकलाइट का है या फिर बैकलाइट ड्राइव का है दोस्तों। तो चलिए इसे खोलते हैं और चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एलईडी को मैंने खोल दिया है। तो चलिए अब हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम इसको सप्लाई देंगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए इसे मैंने सप्लाई दे दिया है। तो चलिए एक बार हम इसे स्टैंड बाय रिलीज करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा एलईडी स्टैंड बाय रिलीज हो चुका है। तो चलिए एक बार हम इसके वोल्टेज चेक करते हैं। तो दोस्तों, हमारा टीवी तो ऑन है। हमें सिर्फ सबसे पहले हम ये देखिए यहाँ पर ये देखिए 12 वोल्ट आ रहे हैं दोस्तों। ये देखिए आउटपुट पर, जो कि ठीक है दोस्तों। तो उसके बाद हम दोस्तों बैकलाइट का वोल्टेज चेक करेंगे दोस्तों। तो ये देखिए यहाँ पर, तो ये देखिए दोस्तों, बैकलाइट का भी वोल्टेज शो हो रहा है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर। तो दोस्तों, वोल्टेज तो हमारे ठीक आ रही है दोस्तों। तो चलिए एक बार हम बैकलाइट चेक करेंगे दोस्तों। टीवी को मैं ऑफ कर देता हूँ। और ये देखिए, बैकलाइट चेक करने के लिए दोस्तों हम ये देखिए ये बैकलाइट टेस्टर का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए मैं इसे ऑन करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमारा बैकलाइट टेस्टर ऑन हो चुका है। और चलिए अब हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे। तो बैकलाइट के वोल्टेज चेक करने बैकलाइट चेक करने के लिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर निगेटिव, ये देखिए दोनों तरफ लगाएंगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी बैकलाइट जो है वो ऑन नहीं हो रही है दोस्तों। ये देखिए, और यहाँ पर भी कुछ शो नहीं दिखा रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये डिस्प्ले ही खोलना पड़ेगा दोस्तों। और उसके बाद हम बैकलाइट चेक करेंगे दोस्तों। तो चलिए अब हम इसका डिस्प्ले खोलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एलईडी को का डिस्प्ले भी मैंने खोल दिया है। तो चलिए अब हम इसके ऊपर का कवर हटाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एक स्ट्रिप में 6 एलईडी है दोस्तों और दूसरे में 6। तो चलिए अब हम सबसे पहले बैकलाइट टेस्टर से स्ट्रिप चेक करेंगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, इसे मैंने ऑन कर दिया है। और यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर इसका पॉजिटिव है और यहाँ पर नेगेटिव है। ये देखिए। तो चलिए इस पर लगाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये स्ट्रिप हमारी नहीं चालू हो रही है दोस्तों।
तो चलिए एक बार हम दूसरी स्ट्रिप चेक करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी ये स्ट्रिप ऑन हो चुकी है दोस्तों। तो इसका मतलब दोस्तों हमारी ये वाली स्ट्रिप जो है वो ख़राब हो चुकी है। ये देखिए, ये देखिए दोनों तरफ लगा कर दिखाता हूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम ये एलईडी स्ट्रिप को चेंज करेंगे और उसके बाद देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। तो दोस्तों, मेरे पास ये पूरी एलईडी स्ट्रिप अभी फ़िलहाल में स्टॉक में नहीं है दोस्तों। तो इसका हम एक जुगाड़ करेंगे दोस्तों। दूसरी वाली स्ट्रिप से हम एक एलईडी निकाल कर इस पर लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से हमने जुगाड़ करके दूसरी एलईडी स्ट्रिप लगाई है दोस्तों। ये देखिए, ये पुरानी वाली थी, सेम मेरे पास नहीं थी दोस्तों, इसलिए मैंने ऐसा जुगाड़ किया है। और आप भी दोस्तों ऐसा जुगाड़ कर सकते हो अगर आपके पास दूसरी स्ट्रिप ना हो तो। चलिए मैं एक बार आपको इसे चेक कर दिखाता हूँ दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे सारे एलईडी, ये देखिए सारे एलईडी चालू हो चुके हैं दोस्तों। ये देखिए, और देखिए यहाँ पर भी, ये देखिए ये भी एलईडी सारे चालू है। तो चलिए एक बार हम टीवी को ऑन करते हैं और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, इसे सप्लाई देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसे मैंने सप्लाई दे दिया है। अब हम स्टैंड बाय रिलीज करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये स्टैंड बाय रिलीज हो चुका है। और देखिए दोस्तों, हमारी बैक लाइट एकदम सही से चल रही है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए एक बार हम पूरा डिस्प्ले इसका लगाएंगे और उसके बाद देखेंगे हमारा टीवी रिपेयर हुआ है या नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, टीवी को मैंने अच्छी तरह से लगा दिया है। तो चलिए एक बार हम इसे ऑन कर देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसे मैंने सप्लाई दे दिया है। तो चलिए एक बार हम इसे स्टैंड बाय रिलीज करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा टीवी स्टैंड बाय रिलीज़ हो चुका है। और देखिए दोस्तों, जो हमारा डिस्प्ले नहीं आ रहा था वो हमारा डिस्प्ले अभी आ चुका है दोस्तों। तो चलिए एक बार मैं आपको इसको डीटीएच का सप्लाई देकर दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, इसे मैंने डीटीएच का कनेक्शन दे दिया है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा टीवी वो बिल्कुल ठीक हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो फ्रेंड प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू।